قرآن میں اللہ نے جو نازل فرما دیا وہ جھوٹ نہیں ہو سکتا. سمجھ رہے ہیں؟ ایمان ہے اس پر کہ نہیں ہے؟ ہمارا ایمان بھی اب بس خالی گردنیں ہلانے کا رہ گیا. سمجھ رہے ہیں؟ ہمارا ایمان وہ نہیں رہ گیا کہ کبھی گردنیں بھی کٹائی جاتی تھی اور کبھی گردنیں سجدوں میں جھکائی جاتی تھی. وہ ایمان والے تھے. اب گردنیں کٹانا تو میاں دور کی بات, نہ میں کٹانے کی بات کہہ رہا ہوں اور نہ کٹانے کی ضرورت ہے. آج اگر ضرورت ہے تو گردنیں جھکانے کی ضرورت ہے. لیکن آج ہم سے یہ کام بھی نہیں ہو پا رہا ہے. قرآن کا فرمان ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا, غم نہ کرو رنجیدہ نہ ہو. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ, قرآن کہتا کامیاب تم ہو. غم نہ کرو رنجیدہ نہ ہو, قرآن کہتا کامیاب تم ہو. مگر شرط لگا دی قرآن نے. کیا لگا دی؟ زور سے بولو, کیا لگا دی؟ اور اس شرط کے بنا آپ جو ہے اس کام میں کامیابی حاصل نہیں کر سکتے جب تک کہ وہ شرط پوری نہ کر دو گے. قرآن نے ایک شرط لگا دی, غم نہ کرو رنجیدہ نہ ہو, کامیاب تم ہو. قرآن کہتا شرط یہ ہے, مومن کامل بن جاؤ. شرط کیا ہے؟ مومن کامل بن جاؤ. اگر مومن کامل بن گئے تو پھر قرآن کہہ رہا ٹینشن مت لو, تمہارا کوئی کچھ نہیں بگاڑے گا. قرآن کہہ رہا ٹینشن مت لو, تمہیں کوئی تباہ نہ کرے گا. قرآن کہہ رہا ٹینشن مت لو, ذمہ داری میں لے رہا ہوں. مومن بننا تیرا کام ہے, تجھے کامیاب رکھنا یہ میرا کام ہے. قرآن بات سمجھ رہے ہیں کہ نہیں سمجھ رہے ہیں آپ؟ آج ہم سب کچھ ہیں, نمبردار ہیں, چودھری ہیں, مکھیا ہیں, مالدار ہیں, گاڑی کے مالک, بنگلہ کے مالک, گھر کے مالک, پلاٹ کے مالک, بینک کے اکاؤنٹ کے مالک, اپنی بیوی کے شوہر, اپنے بچوں کے ابا, سب کچھ ہیں. اگر نہیں ہیں تو مومن کامل نہیں ہے. اور قرآن کہہ رہا تم ابا بن جاؤ, دادا بن جاؤ, چچا بن جاؤ, پھپھا بن جاؤ, مالدار بن جاؤ, تاجدار بن جاؤ, بھکاری بن جاؤ, اناڑی بن جاؤ, کھلاڑی بن جاؤ, کچھ بھی بن جاؤ, اس سے مطلب نہیں ہے, کامیاب نہیں ہو سکتے. کہہ رہا مومن کامل بن جاؤ تو ذمہ داری ہے, تم کامیاب ہو جاؤ گے. سب کچھ ہے, سب کچھ ہے, کھلاڑی بھی ہیں, سب کچھ ہے, لیکن نہ بن سکے تو مومن کامل نہ بنے. اب جب مومن کامل نہ بنے تو پھر کامیابی تمہارے پاس نہیں آئے. آؤ مسلمانوں, چاہتے ہو کہ کامیاب ہو جائیں تو سب کچھ چھوڑ کر سب سے پہلے مومن کامل بن جاؤ. سب کچھ چھوڑو اور سب سے پہلے مومن کامل بن جاؤ. جس دن سب سے پہلے مومن کامل بن گئے تو پھر خدا کی قسم, پھر تمہیں نہ کوئی اکھاڑ پائے گا, پھر نہ تمہیں کوئی بھگا پائے گا, نہ گرا پائے گا, نہ مٹا پائے گا, پھر کچھ نہیں کر پائے گا. طرح طرح کے مصیبتوں کے پہاڑ جو ہمارے اوپر توڑے جا رہے ہیں, آج تم پوری دنیا کے اندر دیکھ رہے ہو قوم مسلم کی حالت اس بیمار بچے کی طرح ہے کہ جس کو دوا دی جائے تو وہ بھی نقصان کر جاتی ہے, کمزور زیادہ ہو جاتا نا. آج قوم مسلم کی حالت اس جگہ ہے کہ وہ کس در پہ جائے, کسے جا کے اپنے غم کی داستان سنائے. مسلمانوں دل میں بڑا درد ہے, بڑی تکلیف ہوتی ہے مسلمانوں کی اس حالت پر. کس کے پاس جائے, کس سے کیا کہے, جدھر جاتا ہے فٹ بال کی طرح مارا جاتا ہے. فٹ بال جانتے ہو آپ؟ جس کے پاس جاتی ہے ماری جاتی ہے. توجہ چاہوں گا آپ, جانتے ہو بھائی فٹ بال؟ جس کے پاس جاتی ہے کیا کری جاتی ہے؟ جس کے پاس جاتی ہے ماری جاتی ہے. کوئی پرسان حال نہیں ہے اس کا. جتنے لوگ ہیں میدان میں کھڑے ہیں سب اس کی مارنے کے اشتیاق میں بھاگ بھاگ کے مار رہے ہیں اسے.
جہاں وہ جا رہی ہے وہاں مار رہے ہیں. وہ جان بوجھ کے کہیں پوچھی تب پٹی, دھوکے سے پوچھی تب پٹی, بھاگی تب پٹی, نہ بھاگی تب پٹی. یہی حال آج تمہارا ہے. گھروں میں رہو تب مارے جا رہو, باہر نکلے تب مارے جاؤ گے, کہیں شرن لینے جاؤ گے تب مارے جاؤ گے, کہیں کمپلین لکھانے جاؤ گے تب مارے جاؤ گے, محافظ کے پاس جاؤ گے تب مارے جاؤ گے. آج وہ بھی تمہیں مار رہے ہیں جن کی ذمہ داری مارنے کی نہیں تھی بلکہ مرتبوں کو بچانے کی تھی. آج وہ بھی تمہیں جو ہے مٹانا چاہتے ہیں کہ جن کی ذمہ داری یہ تھی کہ جھگڑے کو ختم کریں, جن کی ذمہ داری یہ تھی دنگے کو ختم کریں, آج وہ سب سے بڑے دنگائی بنے بیٹھے ہیں. مسلمانوں تم کہہ رہے ہو ہائے اللہ ہمارا کیا ہوگا, ہمارا کیا ہوگا, تو جواب ملتا ہے قرآن نے کہہ دیا نا مومن کامل بن جا, پھر دیکھنا نہ کسی دنگائی کی طاقت ہے, نہ پھر کسی بلوائی کی طاقت ہے, نہ پھر کسی حکومت والے کی طاقت, نہ شاسن کی طاقت, نہ پرشاسن کی طاقت کہ تجھے مار سکے. مومن کامل تو بن جا, اب تو یہ تیری فٹ بال بنا رہے ہیں, لیکن جس دن تم مومن کامل بن گیا اللہ ان کی فٹ بال بنا دے گا, ان کی فٹ بال بن تو جا مومن کامل. مگر تو سب کچھ بننے تیار ہے, نہ بننے تیار ہے تو مومن کامل ہی بننے تیار نہیں. ابھی چار پیسے کی کمائی ہو رہی ہو تو چار بجے سے اٹھ کے چلا جاگا, صحیح کہہ رہا ہوں, چار پیسے کم رہے ہو چار بجے سے اٹھ کے جاگا, گیہوں کٹ رہے ہو تو چار بجے سے کاٹنے چلا جاتا, جاتا کہ نہیں جاتا, چھوٹی رات ہے مگر پھر بھی چلا جاتا. کمائی ہو رہی ہے 400-500 روپے کی. اے مسلمان ایک بات بتاؤں, نماز کے لیے تو فجر میں نہیں اٹھ پاتا, چار پیسوں کے لیے ڈے نائٹ دونوں کر رہا, رائٹ نائٹ بھی, ڈے نائٹ بھی, ڈے بھی نائٹ بھی, دونوں چل رہی ہیں ڈیوٹیاں, فجر میں نہیں اٹھ سکتا. کان کھول کے سن لے, اگر ایک وقت کی نماز جان بوجھ کے چھوڑے گا تو 2,88,00,000 برس جہنم میں جلایا جائے گا. کتنا کتنا ذرا بتا دو, یاد رکھنا کتنا, 2,88,00,000. میرے پیارے یہ باتیں میری نہیں ہیں, یہ سب حدیث کے مفہوم پیش کر رہا ہوں, بخاری شریف کی حدیث کا مفہوم. اللہ اللہ, اگر رات کو اٹھ کے نہ کمائے گا تو تھوڑا سا تیرا مال حاصل نہ ہوگا تجھے, لیکن اگر صبح کو فجر کی نماز نہ پڑھی تو 2,88,00,000 برس جہنم میں. وہ جہنم کیسی ہے معلوم ہے؟ جب جہنمی کو جہنم میں ڈالا جائے گا نا تو 70,000 برس تک نیچے گرتا رہے گا, گرتا رہے گا, گرتا رہے گا, 70,000 برس میں جا کے اس کی تہ تک پہنچے گا. سمجھ میں بات آ رہی ہے؟ مزہ نہیں آ رہا ہوگا مجھے معلوم, مزہ جب آتا جب ڈائریکٹ جنت دکھا دے مولوی تو وہ جنت اور نعرہ مارے گا مزہ آ گیا. مگر میرے پیارے جنت ایسے نہیں ملنے والی. قرآن کی جو آیت ہے مومن کامل بن جا پھر تجھے جنت بھی ملے گی. بات سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ مومن کامل بن جا پھر تجھے جنت بھی ملے گی. اب جب میں بیز اور رنگت کر رہا ہوں, جو ہاں سے میں نیو یہ تیار کر رہا ہوں, ذرا اس کو کوشش کیجئے سمجھنے کی. قرآن کا اعلان ہے کہ مومن کامل بن جاؤ پھر کامیاب تم ہو, تمہاری کامیابی کا رتھ کوئی نہیں روک سکتا. اب تو تم 30 کروڑ ہو اس ملک میں, اور پوری دنیا میں 1 ارب سے زیادہ ہو. 1 ارب تو بہت, 1 کروڑ بہت, 100 بھی بہت, اگر خالی ایک بھی ہے نا اور مومن کامل ہے تو پوری دنیا بھی اس ایک کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. کتنے کا؟ ایک کا. پوری دنیا نہیں بگاڑ سکتی, یہ بھی میں گارنٹی دے رہا ہوں آپ کو, کیونکہ اللہ نے جو ذمہ داری لے لی ہے نا, اور جس کی ذمہ داری اللہ لے لے پھر کس کی طاقت کے اس کو بگاڑے. اللہ نے قرآن کی ذمہ داری لے لی, ہم اسے مٹنے نہیں دیں گے, بدلنے نہیں دیں گے, حفاظت کریں گے ہم اس کی. انا نحنو نزلنا الذکر و انا لہو لحافظون. اللہ فرماتا اس کے نازل کرنے والے بھی ہم, اس کی حفاظت کرنے والے بھی ہم. تورات بدل گئی, زبور بدل گئی, انجیل بدل گئی, کتنی کتابیں ایسی ہیں کہ بدل گئیں, اوریجنل نہیں ہیں, لیکن قرآن آج بھی اوریجنل ہے. اللہ نے جو وعدہ کیا نا, اللہ نے وعدہ کیا. اچھا ایک بات, مرنے کے بعد تمہاری نظر میں جسم کتنے دن تک رہ سکتا آدمی کا؟ 2 دن, 4 دن, 5 دن, ہفتہ, 10 دن, 1 مہینے کے اندر تو خراب ہو جائے گا. بھائی بھائی یہ بات ہے کہ نہیں؟
अल्लाह ने एक शख्स से कहा कि मैं तेरे बदन को तेरे जिस्म को बाकी रखूंगा ताकि आने वाले लोगों के लिए निशानी हो जाए। वो है फिरौन। فَلْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً۔ अरे ने फरमाया कि हम तेरे बदन को बाकी रखेंगे ताकि आने वालों के लिए निशानी बन सके। और आज तक फिरौन को दरियाए नील ने फेंका, आज तक फिरौन का जिस्म बाकी है, म्यूजियम में रखा हुआ है। ए लोगों, अल्लाह जो कह दे वो होकर रहता है, अल्लाह जो कह दे उसमें झूठा नहीं होता, अल्लाह वादा खिलाफी नहीं करता, अल्लाह जो कह देता है वो करके दिखाता है, इसलिए कि अल्लाह भी सच्चा है, अल्लाह के वादे भी सच्चे हैं। अल्लाह भी सच्चा, अल्लाह के वादे भी सच्चे। चाहते हो कि मुकम्मल कामयाब हो जाए तो कुछ बनने की जरूरत नहीं है, ना पहलवान बनने की जरूरत, ना फौजी बनने की जरूरत, बस मोमिन कामिल बनने की जरूरत। कह दो ना सुभान अल्लाह। ऑपरेटर साहब, इसको आप छोड़ो मत और सीटी ना दे, एक बार एक जगह छोड़ दो, ये मैं गड़बड़ हो गया तो तकरीर नहीं हो पाएगी। तवज्जो है आप लोगों की भाई? अच्छा, अब आगे बढ़िए। आज मांगा जा रहा है आपसे सबूत, लाइए आप सबूत दीजिए कि आप यहाँ के हो के नहीं हो। नहीं मांगा जा रहा, मांगा जा रहा। आप तमाम धरने प्रदर्शन कर रहे हो, एहतजाज कर रहे हो, लेकिन कोई सुन के दे रहा नहीं? सुनना, नहीं सुनना, इसलिए कि तुम अल्लाह की नहीं सुन रहे तो दुनिया तुम्हारी नहीं सुन रही। जिस दिन तुम अल्लाह की सुनोगे ना, उस दिन पूरी दुनिया तुम्हारी सुनेगी। हमने अल्लाह की आवाज को सुनना बंद कर दिया तो दुनिया हमारी चीखों पुकार को नहीं सुन रही है। हमसे कागज मांगे जा रहे हैं, हमसे हमारी नागरिकता मांगी जा रही है, जबकि हकीकत तो ये है लोगों, हमारी नागरिकता तो कुरान से साबित है। हाँ, हम यहाँ के हैं, ये नागरिकता हमारी तो कुरान से साबित है, किसकी ताकत हमसे मांगे। आओ आगे बढ़ो, आज तुम इतने हो, अपने आप को साबित करना है इसी भारत की धरती पर, इसी हिंद की धरती पर, इसी इंडिया की धरती पर, इसी हिंदुस्तान की धरती पर। एक मुसलमान आया था, ओनली एक आया था, अपने साथ में न पैसा लाया था, न रुपया लाया था, न माल लाया था, न दौलत लाया था, न तीर लाया था, न तलवार लाया था, न फौज लाया था, न सुपर लाया था, न ताकत लाया था, न जाहिरी पावर लाया था, अकेला आया था, मगर आने से पहले मोमिन कामिल बन के आया था। आने वाले मुसलमान का नाम है गरीब नवाज। और जोर से बोलो जरा, और जोर से बोलो। मोइनुद्दीन संजर की धरती से अजमेर की धरती पर आया। जब मेरा मोइनुद्दीन अजमेर की धरती पर आया, आने की शान ये है, सर पे टोपी है, चेहरे पे दाढ़ी है, हाथ में तस्बीह है, बगल में मुसल्ला है, लब्बे जारी, अल्लाह अल्लाह है। आ गया भारत में अकेला, साथ में कुछ नहीं। तुम कहते हो हम क्या करेंगे, हमारे पास तो कुछ नहीं है, हमारे खिलाफ तो फौज खड़ी है, हमारे खिलाफ तो हुकूमत खड़ी है। अरे हुकूमत की ऐसी की तैसी, क्या औकात है हुकूमत की? क्या औकात है? तेरे सामने सबसे बड़ी हुकूमत अल्लाह की है। अगर तू अल्लाह का हो जाएगा तो अल्लाह सारी दुनिया को तेरे कदमों में डाल देगा। अल्लाह का तो हो जा पहले। आया मेरा गरीब नवाज हिंद की धरती पर, जब आया तो आने के बाद जैसे मेरे गरीब नवाज ने अपना पड़ाव डाला ना, तो राजा से कहा एक एंटी नेशनल आया है। कौन आया है? जोर से बोलो। ये एंटी नेशनल जो तुम्हें कहा जाता है, ये नई बात नहीं है, ये बहुत पहले से कहा जा रहा एंटी नेशनल। एंटी नेशनल आया। कहा कौन है? कहा संजर से आया, यहाँ का नागरिक नहीं है, यहाँ का नागरिक नहीं है, उसका एनआरसी कराओ, कागज पत्र देखो उसका, कराओ एनआरसी। राजा ने फौज के कमांडर को भेजा, जाओ फौजियों की टुकड़ी ले जाओ और एनआरसी करो जाके। एक एंटी नेशनल आया। अल्लाह अल्लाह, तब जो वही नक्शा है जो आज तुम्हारे सामने है, वही नक्शा है बिल्कुल।
और उससे कह दो जब कागज पत्र यहाँ का ना दिखा पाए, नागरिकता साबित ना हो पाए, तो फिर कह देना जहां से आया वहीं जाए। अल्लाह अल्लाह, आ गई फौज की टुकड़ी अपने कमांडर को लेके, मेरे गरीब नवाज टूटी हुई चंडाई पे बैठ के अल्लाह अल्लाह कर रहे हैं। कहा मोहिउद्दीन यहाँ तुम आते गए मगर नागरिकता साबित करना पड़ेगी, यहाँ आते गए अपना कागज पत्र साबित करना पड़ेगा। मोहिउद्दीन यहाँ पर तुम्हारा कोई काम नहीं है, यहाँ एंटी नेशनल बन के आए हो, तुम्हें भारत की जमीन छोड़ना पड़ेगी, तुम्हें भारत से बाहर होना पड़ेगा, तुम्हें भारत को छोड़ना पड़ेगा, यहाँ घुसपैठ बन आए हो। मेरे गरीब नवाज ने कहा अरे तेरी औकात क्या, तुझे किसने भेजा हमें घुसपैठ साबित करे? कहा तू जानता नहीं, मुझे मेरे राजा ने भेजा है। तो मेरा गरीब नवाज बोला अगर तुझे तेरे राजा ने भेजा है तो हमें मदीने वाले आका ने भेजा है। सुन ले, तू भी भेजा है और हम भी भेजे हैं, तुझे तेरा राजा भेजता, हमें मदीने वाला आका भेजता। भेजा तू है तो फ्री में मैं भी नहीं आया हूँ, हम भी भेजे आए। अल्लाह अल्लाह बोलो ना, सुभान अल्लाह। कहा उठो यहाँ से उठना पड़ेगा। मेरे गरीब नवाज ने कहा हम तो हम, तेरी औकात क्या, तू जो अपने ऊँटों पे बैठ के आया उन्हीं को उठा के दिखा दे। अल्लाह अल्लाह, ए लोगों जरा गौर करो, मुखालफतें आज कोई निराली नहीं हो रही है, नई नहीं हो रही है, ये बहुत पहले से चली आ रही है। हम मोइनुद्दीन हम हथियारों से लैस हैं, तो कहा हम कौन से फोकट में खाली आ गए, अगर तू हथियार से लैस है तो हथियार हम भी लाए हैं। कहा तेरा हथियार कैसा है मोइनुद्दीन? कहा अपना बता। कहा मेरे पास तीर है तलवार है। कहा मेरे पास कुरान है, मुस्तफा का किरदार है। अल्लाह अल्लाह, ए लोगो ये दोनों हथियार हमारे पास होने चाहिए थे, मुस्तफा का किरदार और कुरान। मगर नहीं, किरदार तो दूर दूर तक नहीं मुस्तफा जैसा, हमने तो देखा ही नहीं, हमने तो पता ही नहीं कि कैसे किरदार मुस्तफा को अपनाना है। और कुरान की बात रही तो कुरान तो ताकों में सजा के हमने रख दिया, उस पर धूल आ गई। काश हमने कुरान को पढ़ा होता। जहेज में बेटी कुरान लाती है और भी सामान लाती है, सामान रोज इस्तेमाल हो रहा, कुरान पढ़ी तो हफ्ते में एक बार पढ़ रही है। होना तो ये चाहिए था कि कुरान रोज पढ़ा जाता, कुरान की तिलावत रोजाना की जाती तो फिर उसकी बरकतें जाहिर होती। लेकिन आज मेरी कौम के नौजवान को कुरान पढ़ना नहीं आता। लोगों कुरान बहुत आसान है, अगर किसी को पढ़ना नहीं आता ट्यूशन लगा लो, इंशाल्लाह वादा करता हूँ 6 महीने में कुरान को पढ़ना आ जाएगा। कुरान को पढ़ना सीखो, अगर कुरान पढ़ोगे तो फिर दुनिया की आफतें तुमसे दूर हो जाएंगी। कुरान पढ़ोगे बरकतें आने लगेगी, कुरान पढ़ोगे घर में रहमतें आने लगेगी, कुरान पढ़ोगे नेकियों में इजाफा होने लगेगा, कुरान पढ़ोगे दूसरों में दिलों में तुम्हारा घर बनने लगेगा, कुरान पढ़ोगे तो मौला राजी हो जाएगा, कुरान पढ़ोगे तो फिर कुरान की असर ऐसा होगा कि दुनिया जब तुम्हारी बगावत कर रही है अल्लाह उसकी बगावत को ठंडा कर देगा, तेरा ऊंचा झंडा कर देगा, झंडा ऊंचा हो जाएगा। मगर नहीं है। मेरे गरीब नवाज को कहा हम अब अपना हथियार चलाने वाले, तलवारें निकाली मोइनुद्दीन सर कलम कर देंगे जाओ। मेरे गरीब नवाज ने कहा जिन ऊंटों पे बैठ के आया पहले इन्हीं को तो उठा के दिखा दे, अब तक तो तू अपने हथियार की बात कर रहा था, मेरे हथियार की पावर दे। मेरे गरीब नवाज ने कुछ पढ़ा और पढ़ के इशारा कर दिया ऊंट बैठा, अब उठाया तो ऊंट उठने को तैयार नहीं, अब ऊंट उठने को तैयार नहीं, जब उठता नहीं। मेरे गरीब नवाज ने कहा अब खैरियत इसी में है, यहाँ से वापस चला जा, हम जहाँ कदम रख देते हैं वापस नहीं मोड़ते हैं उस कदम को। राजा के पास चाहे जाकर उसका कमांडर बोला राजा किसी और को भेज, अपने बस की बात नहीं है, वो शक्ति और पावर का मालिक नजर आता है। अरे ऊंटों को बिठा दिया तो ऊंट नहीं उठ पाया, अगर मुझे बिठा देगा तो मुझे कौन उठा पाएगा?
राजा ने कहा कैसा फकीर है वो नहीं उठता है, कैसे उठेगा? तो किसी ने कहा वो जादूगर लगता है, किसी जादूगर को लाओ बुला के। जयपाल को लाए, कहा तू भगा देगा? कहा मेरा जादू तो बड़ा हाईफाई है, दो सेकंड में भगा दूंगा। गरीब नवाज की बारगाह में आया, हवाओं में उड़ने लगा। मुइनुद्दीन में उड़ने की ताकत रखता हूँ, तुम्हें भारत छोड़ना होगा। मेरे गरीब नवाज ने फरमाया तू और मुझे भगाएगा। अल्लाह अल्लाह, गरीब नवाज ने अपनी जूती को हुक्म दिया कि यह हवा में उड़ रहा है, इसकी औकात में दिखाई से नीचे लेगा। ए लोगो, हवा में जूती गई, सर पे पड़ी, पीठ पे पड़ी। जो जयपाल बहुत मंत्र पड़ा, कहा जूती हटी क्यों नहीं? कहा भेजने वाला मुइनुद्दीन है, दुनिया का कोई जादू मुझे नहीं हटा सकता है। जब तक उनके कदमों में जाकर क्षमा नहीं मांगेगा, जब तक मैं हटूंगी नहीं, तेरे सर पीठ पे पड़ती रहूंगी। जयपाल परेशान हो गया, गरीब नवाज की बारगाह में आके गिरा और आके बोला हुजूर मैं समझ गया, जब तुम्हारी जूती का मुकाबला नहीं कर सकता तो मैं आपका मुकाबला कैसे कर सकता हूँ। मुइनुद्दीन में समझ गया तेरे अंदर बहुत पावर है। अरे जब अजमेर में आने वाले मुइनुद्दीन का ये आलम है तो मदीने में रहने वाले रहमतुल्लिल आलमीन का आलम क्या होगा? ए मुइनुद्दीन में समझ गया, अब मुझे कलमा पढ़ा दो, दाखिले इस्लाम कर लो। मेरे गरीब नवाज के हाथ में हाथ देके जयपाल कलमा पढ़ता जा रहा है और ऐलान करता जा रहा है। जब उनके गदा पर देते हैं शाहाने जमाना की झोली, मोहताज का जब ये आलम है, मुख्तार का आलम क्या होगा? हाय हाय, ये लोगो, एक मोमिन कामिल था, एक मोमिन कामिल को इतना बड़ा बादशाह ना भगा पाया। तुम तो इतने हो, तुम्हें कौन भगाएगा? लेकिन मोमिन कामिल नहीं है हम, और जब हम मोमिन कामिल नहीं है ना, तो फिर हम पे तरह तरह के अजाब आते हैं, तरह तरह की परेशानियां आती है। एक बात बताऊं मैं आपको मुसलमानों, हमारे अंदर जो सबसे बड़ी इस वक्त तबाही है वो बेहयाई है। बेहयाई को हमने अपना जेवर बना लिया। बेहयाई आज इतनी कूट कूट के हमारी कौम में भर गई कि कोई फैशन ऐसा नहीं जो हमारी बेटियां हमारी बहनें नहीं कर रही हैं। कोई बेहयाई ऐसी नहीं है जो मेरा नौजवान नहीं कर रहा। कल की माएं जब अपने बच्चों को जवान करती थी ना, अपने बच्चों को छोटे छोटे को, तो कोई माँ कुरान पढ़ रही है बच्चा जवान हो रहा, कोई माँ कलमा शरीफ पढ़ रही है बच्चा जवान हो रहा, कोई माँ दुरूद शरीफ पढ़ रही है बच्चा बड़ जवान हो रहा, कोई माँ नबी की नात पढ़ रही है बच्चा जवान हो रहा, कोई माँ सजदे कर रही है बच्चा जवान हो रहा। माँ ने अगर सजदे कर करके बच्चे को जवान किया तो बच्चे का नाम हुसैन हुआ। जरा बोलो ना यार, सुभान अल्लाह। माँ ने कुरान पढ़ पढ़ के बच्चे को जवान किया तो बच्चे का नाम अब्दुल कादिर जिलानी हुआ। माँ अगर दरूद पढ़ पढ़ के बच्चे को जवान कर रही है तो बच्चे का नाम गरीब नवाज हुआ। आज की माएं कैसे बच्चे को परवरिश कर रही है, परवान चढ़ा रही है, मालूम है तुम्हें? अगर छोटा बच्चा रोया तो माँ ने जल्दी से मोबाइल में कार्टून निकाल के दे दिया, है? ले बेटा कार्टून देख। अब कार्टून देख रहा, गेम देख रहा और बच्चा खेल रहा, माँ अपने काम में लगी है, खुश है, मेरा बच्चा बहल गया। तेरा बच्चा बहल नहीं गया बल्कि बहक गया। बच्चा कोरा कागज है, जिस पथ पे डालोगे उसी पथ पे चलेगा। अगर बचपन में तुमने गेम के पथ पे और कार्टून के पथ पे डाल दिया तो जवान होके ये गाजियों नमाजियों कारी नजर नहीं आएगा बल्कि कार्टून बना नजर आएगा। और कार्टून नजर आ रहे हैं मेरे नौजवान। माँ ने बचपन में कार्टून दिखाए, नौजवान होकर कार्टून बन गए, फटा पैंट पहन के, बाल चारों तरफ से घिसटवा के, बीच में तंदूर रख के कार्टून बन के घूम रहा है कि नहीं घूम रहा? घूम रहा है, है? बिल्कुल कार्टून बना पड़ा, बिल्कुल कार्टून। बल्कि अब तो मैंने ये देखा नौजवानों को, कई कई कलर के बाल उनके हुए पड़े हुए हैं, कई कलर के पीले भी हैं, नीले भी हैं, सफेद भी हैं। मैंने कहा ऐसा लगता है जैसे बिरयानी की प्लेट सर पर रख के घूम रहा हो। अच्छा खासा इंसान कार्टून बना घूम रहा। अल्लाह अल्लाह, ये कमी माओ की है। माओ ने इसको कार्टून दिखाए थे ना बचपन में, तो अब जवानी में तो खुद कार्टून बना घूम रहा, फटा हुआ कपड़ा पहना घूम रहा, बालों की कटिंग देखो, ये लोगों इसके चाल ढाल देखो। अब तो कार्टून को भी देख के हंसी आती होगी, कार्टून तो हम थे मगर ये तो हमसे भी बड़ा वाला निकला। हाँ नहीं, बात समझने की है मेरे भाई, हंसने की नहीं है। कार्टून बन रहे कार्टून, देखो
क्या बात है भाई, क्यों क्या बात, खामोश बैठो यार, मुझे देखे खामोश बैठे। ए भाई क्या है, बैठ जाओ। देखो ऐसा है ना, मेरी जो अब तकरीर हो रही है ना, अब आदमी कोई चूनो चरा ना करे, जो बैठा बैठा रहे, जो खड़ा खड़ा रहे, सुनते रहिए आप। जो मैं कहना चाह रहा हूँ मुसलमानों, आज हम दुआ करते हाय हम मर गए, कोई मोहम्मद बिन कासिम या अल्लाह पैदा कर दे, या अल्लाह कोई खालिद इब्ने वलीद पैदा कर दे, या अल्लाह कोई सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पैदा कर दे। लेकिन मुसलमानों कान खोल के सुनो, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी कहीं खेतों में पैदा नहीं होते, माँ की कोको से पैदा होते हैं। खालिद बिन वलीद माँ की कोको से पैदा होते हैं, लेकिन हुसैन माँ की कोक से पैदा होता। लेकिन एक बात बताऊं मुसलमानों, आज की कोक जो मेकअप करके बाजारों में बेपर्दा घूम रही है, उस कोक से तुम ये तवक्को और तमन्ना रखते हो कि इससे खालिद बिन वलीद पैदा हो जाए, इससे मोहम्मद बिन कासिम पैदा हो जाए, ये तवक्को तुम्हारी गलत है। जब अली की बीवी फातिमतु ज़हरा पूरी रात सजदे में रहती है तो बेटा हुसैन पैदा होता है। तवज्जो करना, जब उम्मुल खैर पूरी रात कुरान पढ़ती है तो बेटा अब्दुल कादिर पैदा होता है। मुझे कह लेने दिए जाए, जब आज की माँ मेकअप करके बाजारों में बेपर्दा घूमती है, टीवी में सीरियल और फिल्म और नंगा गाना देखती है, तो इसकी कोख से गाजी और नमाजी पैदा नहीं होता, कभी छक्का पैदा होता है, कभी डांसर पैदा होता है। ये जो नाच रहे हैं ना, ये सब छक्के ही तो हैं जो नाच रहे हैं, नाचने का काम मर्दों का था। अल्लाह अल्लाह, ये कोक है माँ की ऐसी, अगर ये माँ की कोक पाक हो जाए ना, तो फिर औलाद भी इसकी नेक पैदा होगी। आज कह रहे मौलाना साहब तावीज कर दो मार रही अब्बारा, मौलाना साहब तावीज कर दो हमारा बेटा हमें मार रहा, हमारा बेटा हमें गालियां बकरा, मौलाना साहब हमारा बेटा हमें घर से बाहर निकाले, हे मौलाना दुआ कर दो तावीज कर दो, हे मौलाना हमारे बेटे ने हमारा खेल बिगाड़ दिया। मैंने कहा फिक्र न करो, उसी बेटे को बचपन में गेम खिलाते थे, अब जवान होकर तेरा गेम बजा रहा। तू गेम खिलाता था ना इसे, अब बड़ा होकर तेरे ही गेम बजा रहा है। तूने इसे गेम ना खिलाया होता, कुरान पढ़ाया होता, गेम ना खिलाया होता, नबी की छोटी छोटी हदीसें याद कराई होती, गेम ना खिलाया होता, अपने बच्चे को सिहाबा के किस्से बताए होते, गेम ना खिलाया होता, अपने बच्चे को मुस्तफा की सीरत बताई होती, तो खुदा की कसम तेरे पैर चूमता नजर आता, तेरे कदमों को चूमता नजर आता। आज हमारे नौजवान खुदा की कसम बड़ा अफसोस होता है, अपने मोबाइलों में कभी गैरों की बेटी के फोटो रखे हुए घूम रहे हैं, कभी गैरों की बेटी के कॉन्टेक्ट रख के घूम रहे हैं, तो कभी फेसबुक पे किसी से दोस्ती और चैट चल रही है। ये मुसलमान, ये तेरा काम नहीं था, ये तो यहूद और नसारा के तरीके थे, उन्होंने इस्लाम की धज्जियां उड़ाने के लिए इस चीज को जायज करार दिया था, आज मेरा मुसलमान कर रहा है। मुसलमानों, तुमने तो मुस्तफा की गुलामी का पट्टा अपने गले में डाला था, तुम्हारे लिए तो हराम था किसी गैर की बेटी से बात करना, तुम्हारे लिए तो हराम था किसी बेटी से दोस्ती करना। अरे तुमने गैरों के तरीके अपना लिए, इस्लाम में दोस्तियां नहीं है, इस्लाम में तो पर्दा है, इस्लाम में बेहयाई नहीं, इस्लाम में तो हया है, इस्लाम में गद्दारी नहीं, इस्लाम में वफादारी है। लेकिन आज हमारे नौजवानों के हाल क्या तुम देख रहे हो, हमारा मुआशरा इतना बिगड़ चुका, लोगों इस पर तवज्जो देने की बड़ी खास जरूरत है। बाप को चाहिए कि अपने बेटे की रविश को देखे, माँ को चाहिए कि अपनी बेटी के कदमों को देखे किधर जा रहे हैं। अगर बचपने से अपने माँ और बाप अपने बच्चों पर नजर रखेंगे तो इंशाल्लाह जवान होकर ये बच्चे बिगड़ ना पाएंगे, इंशाल्लाह नहीं बिगड़ पाएंगे। मालूम है आपको, वो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के जिसने बैतुल मक़दिस को फतह किया,
तारीख में आता है कि एक जंग में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ईसाइयों को मात दे दी। जब शाम को जंग जीत के घर वापस आया तो सुल्तान के सामने उसके दो सिपाही आए और सिपाही पांच खूबसूरत लड़कियों को लेकर के आए। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी बोला, ये सिपाहियों ये लड़कियां कौन है? सिपाहियों ने अर्ज की, सुल्तान मैदान जंग में ईसाइयों की लड़कियों को हमने कैदी बना लिया, ये वो पांच लड़की है जिन्हें हम कैदी बना कर लाए। ईसाइयों की कितनी लड़कियां? पांच बड़ी खूबसूरत लड़कियां, कहा कैदी बना के लाए। सुल्तान क्या कर रहे हैं लड़कियों का? सलाहुद्दीन अय्यूबी बोला, मैं थका हुआ हूं, अभी इन्हें कैद खाना में डाल दो, सुबह को इनका फैसला करूंगा। सिपाहियों ने पांच लड़कियों को कैद खाना में डाल दिया, दरवाजे बंद करके पहरा लगाने लगे। लड़कियां सारी रात रो रही थी, चार लड़कियां रो रही थी चीखा मार मार के, हाय सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी हमें जिंदा ना छोड़ेगा, सुबह होगी तो हमारे सर कलम करा देगा। मगर उनमें की एक लड़की हंस रही थी। चारों लड़कियां बोली, तू हंसती क्यों है? तो वो पांचवी लड़की बोली, तुम चारों रोती क्यों हो? हम इसलिए रोते हैं कि सलाहुद्दीन अय्यूबी सुबह को हमारा सर कलम कर देगा, हमें जिंदा ना छोड़ेगा, इसलिए रोते हैं। कहा, मैं इसलिए हंसती हूँ कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी सुबह को सर कलम जब करेगा, जब हम सुबह तक कैद खाने में रहेंगे। कहा चली जाओगी तुम? दरवाजा बंद है, सिपाही हमारा पहरा दे रहे हैं। तो उसने मुस्कुरा के कहा, तुम नहीं जानती हो, सुल्तान ने हमारे पहरे पे जो लगाया है वो दो जवान सिपाही है, हम जवान लड़कियां हैं, अभी सबको सोने तो दो, अपनी जुल्फों का जादू दिखाऊ, अपने हुस्न का जादू दिखाऊंगी, तो ये दोनों दो जवान रह ना पाएंगे, डगमगा जाएंगे, और डगमगा जाएंगे तो फिर कैदखाने के अंदर आके अपना मुंह भी काला करेंगे, और फिर जब मुंह काला करेंगे तो हम शर्त रख देंगे, हमारे जिस्म तुम्हारे लिए हाजिर हैं, लेकिन मुंह काला करने के बाद में हमें कैदखाने से तुम्हें रिहा करना पड़ेगा। ये दोनों सिपाही हमारी हर शर्त मानने पर मंजूर हो जाएंगे। ये मुसलमानों जरा कान खोल के सुनना, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दो सिपाही है, कैदखाने के दरवाजे की तरफ पीट करके खड़े, हाथ में तलवारें बुलंद है। अल्लाह अल्लाह, आधी रात आई, जब सारे लोग सो गए तो इन पांचों लड़कियों ने अपनी जुल्फों को खोला, अपने जिस्म को थोड़ा सा कपड़ों से अलग किया, और अपना जिस्म हाफ बरहना करके कैदखाने के दरवाजे के करीब आ गई। कैदखाने के दरवाजे में लोहे की सलाखें होती है, आर पार का दिखता है। कैदखाने के दरवाजे के जैसे ही पास आई, सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के सिपाहियों का हौसला देखो, उनके ईमान की मजबूती, उन्होंने दरवाजे की तरफ पीट कर ली, चेहरा आगे कर लिया, ताकि उनकी निगाहें इन बेहया लड़कियों पे ना पड़े, ताकि उनकी निगाहें इनकी खुली हुई जुल्फों पे ना पड़े, ताकि उनकी निगाहें इनके खुले हुए बदन पे ना पड़े। उन्होंने पीट कर खाने की तरफ करके तलवार हाथ में लहरा रहे हैं, खड़े हैं। ये पांचों लड़कियां दरवाजे के करीब आके बोली, ये सुल्तान के सिपाही हो, आज की रात तुम्हारे लिए ईद से कम नहीं है, आज की रात तुम्हारे लिए सबसे बड़ी खुशी की रात है। हम दुनिया ईसाइयत की वो पांच लड़कियां हैं कि हमारे हुस्न को देखने के लिए दुनिया ईसाइयत बेकरार रहती है, हर ईसाई की ख्वाहिश रहती है कि वो हमारे साथ शादी करे, ब्याह रचाए, लेकिन आज किस्मत से हम तुम्हारे कैद खाने में आ गए हैं। ए सिपाहियों, दरवाजा खोलो, अंदर आ जाओ, आज हमारी जवानियां तुम्हारे लिए हाजिर है, आज हमारे हुस्न तुम्हारे लिए हाजिर है, आज हमारी जुल्फे तुम्हारे लिए हाजिर है, हम अपने आप को तुम्हारे लिए पेश कर देंगे, आओ आओ अंदर तो आओ। पूरी रात हो गई इन्हें दावते हुसन देते हुए, दावते नजारा देते हुए, लेकिन खुदा की कसम तारीख एक बार अपने आप को फिर बता रही है कि मोहम्मद के गुलामों ने साबित कदमी का सबूत दिया है, नबी के गुलाम ऐसे ही खड़े हैं। ये लोग जरा गौर करना, पूरी रात हो गई इन्हें परगनाते परगनाते, पूरी रात हो गई इन्हें दावत देते देते, पूरी रात हो गई इन्हें बहकाते बहकाते, मगर मुस्तफा के गुलामों ने पीछे मुड़कर तक नहीं देखा, इनकी एक बात का जवाब नहीं दिया। जब सुबह नमुदार हुई, ये लोग मस्जिद में कोई मुअज्जिन पुकारने लगा, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। जैसे ही मुअज्जिन पुकारा ना, तो लड़कियां बोली,
क्या सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी से हमारी एक मुलाकात कर आ सकते हो? इतना कहना था, सिपाही बोले, ये तुम्हारी जायज तमन्ना है, जरूर पूरी की जाएगी। हाँ हाँ मुलाकात कराएंगे। अल्लाह अल्लाह, एक सिपाही फजर की नमाज पढ़ने के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के खेमे में पहुंचा और जाकर बोला, सुल्तान वो जो पांच लड़कियां हैं वो तुझसे मिलना चाहती है, अगर इजाजत हो तो तेरे खेमा के अंदर ले आए। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने जवाब दिया था कि उनको मेरे खेमा के अंदर ना लाओ, मैं ही उनके कैद खाने में जाऊंगा। जैसे कैद खाने का दरवाजा खुला, सलाम सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी अंदर जाने दिया, पकड़ के बोले सिपाही के तुझे अंदर नहीं जाने देंगे। सुल्तान बोला, अंदर क्यों नहीं जाने दोगे? देखो देखो वो तार तुमने कभी नहीं देखे होंगे, देखो देखो देखो, मैं रुके जा रहा हूँ, थोड़ी देर देख लो तार। जी मामला यार तुम्हारा होगा क्या भाई इस कौम का? अभी मैं चटकुल्ले बयान करने लगूं मजे लेने लगोगे? बस बस बात ये है, कब्र में इतनी पिटाइयां होंगी ना, इतनी पिटाइयां, खुदा की कसम ये चटकुल्ले काम ना आएंगे, बता दे रहा हूँ आपको, ये चुटकुल्ले काम ना आएंगे। कब्र में इतनी धुलाइयां होंगी, इतनी धुलाइयां होंगी ना कि हालत खराब हो जाएगी। उलामा की बातों को भी इग्नोर करते हो ना, इधर से उधर कर देते हो, उलामा की बातों पर तवज्जो नहीं देते हो, मरने के बाद कहोगे कि काश इन उलामा की बातों पर तवज्जो दे दी होती। एक अल्लाह वाला ना एक दिन बस्ती में खड़ा खड़ा रो रहा था, लोगों ने कहा ये अल्लाह वाले क्यों रोता है? कहा रो इसलिए रहा हूं कि बस्ती के लोगों से अल्लाह नाराज है, बस्ती के लोगों से अल्लाह नाराज है, मैंने चाहा सुलह करा दूं, अल्लाह से इनकी सुलह करा दूं। मैंने जब रब से बात की, मौला तो इनसे नाराज है, राजी हो जाओ, तो रब ने फरमाया अगर ये कितने भी गुनाह कर चुके हैं मेरी बारगाह में आके गिड़गिड़ाएं, एक अश के नदामत बहाएं, तो मैं इनके तमाम गुनाहों पर रहमत का कलम फेर दूंगा। अगर एक बार माफी मांग लें और एक बार अश के नदामत बहा दें तो मैं माफ कर दूंगा। तो फिर कहा क्यों रोता है तू? कहा इसलिए रोता हूँ, वो तो मानता है, वो तो कह रहा है अगर ये गिड़गिड़ाएं तो माफ कर दूंगा, मगर ये बस्ती के लोग मानने तैयार नहीं, ये नहीं मानते। इन्हें भी मैंने समझाया कि रब से लग जाओ, उसके करीब हो जाओ, मगर ये नहीं मानते। एक दिन वो कब्रिस्तान में खड़ा रो रहा था, लोगों ने पूछा कि कब्रिस्तान में क्यों खड़ा रो रहा अभी यहाँ? कहा अल्लाह इनसे भी नाराज है, कब्रिस्तान वालों से। मैंने सोचा कि इनसे सुलह करा दूं, उनकी तो ना करा पाया, कम से कम इनकी करा दूं। जब मैंने इनसे कब्रिस्तान वालों से बात की तो ये तो बोले हाँ कब्र में बड़ा अजाब है, हमारी सुलह करा दे, रब को राजी करा दे, रब नाराज है, हम तबाह बर्बाद हो गए, कब्र के अजाब ने हमें आ लिया। कहा ये तो मान रहे हैं, मगर जब उससे बात करी तो अब वो मानने तैयार नहीं है। ए लोगो, इससे पहले कि वो ना माने तुम मान जाओ। हाय हाय सुल्तान जब आया कैद खाने के दरवाजे पर अंदर जाने लगा तो सिपाहियों ने पकड़ लिया, सुल्तान तुझे अंदर नहीं जाने देंगे। सुल्तान बोला अंदर क्यों नहीं जाने दोगे मुझे? कहा सुल्तान हो सकता इन लड़कियों ने ये मंसूबा बनाया हो, ये मीटिंग कर लिया कि किसी बहाने से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी को कैद खाने के अंदर बुला लिया जाए, जैसे ही सुल्तान आएगा हम पांचों मिलकर उसका मर्डर कर देंगे, हो सकता इनकी कोई साजिश हो, का कोई शोबदा हो सकता तेरा मर्डर कर दे। सुल्तान अकेला ना जा, अपने साथ 20-50 सिपाही लेके जा। अल्लाह अल्लाह इतना कहना था, सुल्तान ने कहा अरे सलाहुद्दीन अकेला जाएगा, तुम मेरे साथ ना जाओगे? किसान कहा सुनो, अगर अल्लाह ने मेरी मौत लिख दी है तो मुझे कोई बचा नहीं सकता, और अल्लाह ने मेरी मौत लिखी नहीं तो सुल्तान को कोई मार नहीं सकता। क्या ताकत? जब अंदर पहुंचा ना कैद खाने में तो लड़कियों के ऊपर हैबत ऐसी तारी थी कि रात भर जो जुल्फे बिखेरने का काम कर रही थी अब जुल्फे सवारने का काम कर रही है, अपनी चादरों में अपनी जुल्फों को ढक लिया। सिपाहियों ने कहा अभी क्यों ढकती हो, पूरी रात तो जुल्फे बिखेर बिखेर के दावत दे रही थी, अब सुल्तान को दावत दो ना। कहा ये नबी का ऐसा गुलाम है, इसके इसकी हैबत ने हमारे दिल पे ऐसा खौफ तारी कर दिया, जैसे ही कैद खाने में दाखिल हुआ ना ऐसा खौफ तारी है, लगता जमीन फट जाए उसमें धस जाए। कहने लगे सुल्तान जब तेरे ईमान का ये आलम है तो फिर तेरे नबी के ईमान का आलम क्या होगा?
तेरे सिपाहियों का ये आलम है तो सिहाबा का आलम क्या होगा। सुल्तान एक काम कर, हमें कलमा पढ़ा दे, तुझे इसलिए बुलाया है। सुल्तान मैंने ये देखा है कि हम दुश्मन की बेटी है, मगर तूने वही हमारे साथ रवैया इख्तियार किया जो बाप अपनी बेटी के साथ करता है। सुल्तान ने कहा, पूरी रात मेरी कैद में थी, बताओ तुम्हारी इज्जत पे तो आँच ना आई, तुम्हारी इज्जत पे तो किसी ने निगाह उठा के नहीं देखा। लड़कियां कह रही थी सुल्तान निगाह उठाने की बात कर रहा, तूने तो दो पत्थर के बुत खड़े कर दिए थे, पूरी रात इन्होंने देखा तक नहीं, हमारे बातों का जवाब तक नहीं दिया। सुल्तान ने कहा, मेरे सिपाहियों को अपने काम से काम है, दूसरे काम से मतलब नहीं है। हम क्या कर रहे हैं मुसलमानों, बेटे को भेजा पढ़ाई करने कॉलेज में, कर दोस्ती लिया, गलत नहीं कह रहा हूं। अम्मी ने भेजा, अब्बा ने भेजा बेटी को पढ़ाई करने के लिए कॉलेज में, वैलेंटाइन डे मनाती घूम रही है पार्कों में, ये हाल है हमारे। माँ बाप ने पढ़ने भेजा कॉलेज में, वैलेंटाइन डे मनाते फिर रहे पार्कों में। ये लोगों, ये बेहयाई का बाजार कब तक गर्म रहेगा? जब तक कि ये बेहयाई हमसे दूर नहीं होगी, जब तक कामयाबी हमारे करीब नहीं आ सकती है। और नबी फरमाते हैं कि अगर तुम बेहयाई करोगे तो तुम्हारी बेहयाई का बदला तुम्हारे घरों से दिया जाएगा, तुम्हारी बेटियां या तुम्हारी बहनें देंगी। आदमी चाहता है मेरी बहन महफूज रहे, उसकी तरफ कोई आंख उठा के तक ना देखे। हर आदमी चाहता है मेरी बहन के तरफ कोई आंख उठा के ना देखे, मेरी बेटी को कोई आंख उठा के ना देखे, और खुद ये सोचता जब मेरी निगाह उठे तो किसी की बेटी मेरे सामने हो। हाय हाय, पूरी जिंदगी इस्लाम पे अमल नहीं करता, चाहता ये है कि मरूं तो खात्मा इस्लाम पर हो। पूरी जिंदगी अमल नहीं करेगा मजहब इस्लाम पर, मगर चाहेगा मरूं तो मौत मेरी ईमान पर। अजीब बेवकूफी है। पूरी जिंदगी अगर तुमने इस्लाम के रूल्स को अपनाया है तो मरने के बाद भी इंशाअल्लाह तुम मरोगे तो इस्लाम पर तुम्हारा ईमान पर तुम्हारा खात्मा होगा। अगर तुम दूसरे की बेटियों की तरफ निगाह नहीं उठाओगे तो अल्लाह तुम्हारी बेटियों की इज्जतों की हिफाजत कर देगा। और अगर आज तुम किसी की बेटी की तरफ निगाह उठाने लग जाओगे ना, तो फिर कल कोई तुम्हारी बेटी की तरफ, पोती की तरफ निगाह जरूर उठा के देखेगा। आज कसम खा के उठना मेरे जलसे से नौजवानों, मेरी तकरीर सुनना, अपने दामन में लेके जाना, कसम खा के उठना कि आज के बाद किसी की बेटी की तरफ निगाह उठा के नहीं देखेंगे, आज के बाद किसी से नजायज दोस्ती नहीं करेंगे, आज के बाद किसी से गलत दोस्ती नहीं करेंगे। ये कसम खा के उठना। तारीख का वो बाप मुझे याद है, एक 70 साल का बूढ़ा है, उसकी एक नौजवान लड़की है, बड़ी खूबसूरत है, लेकिन उस बूढ़े के पास कोई बेटा नहीं है, उस बूढ़े के पास कोई नरीना औलाद नहीं है, उसकी एक बेटी वो जवान है, बूढ़ी बीवी है, ये लोग गरीब इतना है कि मजदूरी भी नहीं कर सकता। अब अपनी कमजोरी की वजह से घर में फाकों की नौबत आ गई। एक दिन उसकी बीवी बीमार हो गई, पूरी रात कराहती रही, बाप से देखा न गया अपनी बीवी का करहना। सुबह को उठा, बेटी से बोला, बेटी मेरा टिफिन तैयार कर देना, मेरे टिफिन में खाना बांध के तैयार कर दो। बाप से बेटी बोली, बाप खाने का क्या करेगा, टिफिन में बनवा के कहा मेरी बेटी, मुझसे तेरी माँ का रात भर तड़पना देखा ना गया, बाजार में जाके आज कोई मजदूरी तलाश करूंगा, किसी की मजदूरी मिलेगी, चंद सिक्के मिलेंगे, उसी से तेरी बीमार माँ का इलाज कराऊंगा। इन लोगों टिफिन में खाना लेकर के ये पूरा बाजार खड़ा है, जहां पर लोगों को मजदूरी पे लेके जाया जाता है उसी चौराहे पे जाके खड़ा हो गया। ये लोगों सब जवानों को लेके जा रहे, लेकिन इस बूढ़े को कोई नहीं पूछता, इसकी कमजोरी की वजह से कोई मजदूरी पे नहीं लेके जाता, उसकी कमजोरी की वजह से कोई अपने काम पे नहीं लेके जाता। बाजार में जाओ, कोई बूढ़ा तुम्हें कोई चीज बेचता नजर आ जाए तो उसकी मदद यह है कि सबसे पहले उस बूढ़े की चीज खरीद लो, ये उसकी मदद करना। अगर कोई बूढ़ा बाजार में सब्जी बेच रहा है सब्जी, तो जवान की बात में खरीदो, बूढ़े की सब्जी पहले खरीदो, ये उसकी मदद करना है। शाम हो गई मगर इस बूढ़े को कोई नहीं लेके गया मजदूरी पर। ए लोगों, जब नहीं लेके गया तो इसने टिफिन का खाना भी नहीं खाया, इसलिए कि मेरी तो आज काम भी नहीं लगा, मैं पैसा नहीं लेके जा रहा हूँ घर में, शाम का खाना मेरी बेटी कहाँ से बनाएगी, लाओ खाता नहीं हूँ, इसी खाने को मेरी बेटी खा ले। अल्लाह, दोपहर का खाना नहीं खाया, अपने घर बचा के ले गया,
शाम को पहुंचा तो बाप से बेटी बोली, बाबा के मजदूरी कर लाए, आंखों में आंसू आ गया। बेटी तेरे बाप को किसी ने मजदूरी देना पसंद न किया, तेरे बाप को किसी ने अपने घर ले जाना पसंद न किया, बुढ़ापे की वजह से मुझे छोड़ दिया। मेरी बेटी शाम को वापस आ गया। बेटी कहने लगी, बाबा घर में जो खाना था मैंने पका के आपके टिफिन में बांध दिया था, अब तो घर इतना भी नहीं है कि बीमार माँ को खिला दूं। लोगो अगर अल्लाह ने तुम्हें पैसा दिया है, तुम्हारे पड़ोस में कोई गरीब है उसका ख्याल रखा करो, तुम्हारी बस्ती में अगर कोई गरीब है उसका ख्याल रखना तुम्हारा काम है, वरना मैदान मैशर में तुमसे सवाल होगा उसके बारे में। बाबा आज तो इतना भी नहीं है कि बीमार माँ को खाना खिलाऊं। बाप ने अपनी बेटी के हाथ में टिफिन थमा के कहा, बेटी मुझे तेरी माँ की बीमारी याद थी, तेरा फाका याद था, मैंने दोपहर का खाना नहीं खाया, ले टिफिन में खाना वापस ले आया हूँ, इसको अपनी बीमार माँ को खिला देना। बेटी के दिल पे क्या गुजरी होगी, मुसलमानों जरा क्या गुजरी होगी बेटी के दिल पर। और एक बात बताऊं, बेटियां अपने माँ बाप से ना बेटों के मुकाबले कुछ ज्यादा मोहब्बत करती हैं। बेटे इतनी मोहब्बत नहीं कर पाते माँ बाप से जितनी मोहब्बत के बेटियां करती हैं। अगर माँ बाप को तकलीफ हो ना रात में, तो अगर माँ को बाप को गर्म पानी देने के लिए उठेगी तो बेटा नहीं उठता बल्कि उसकी बेटी ही उठती है। अगर सर्दी की रात में बाप को गर्म पानी की जरूरत पड़ जाए तो बेटा बिस्तर से नहीं उठेगा, लेकिन बेटी एक बार नहीं 10 बार अपने बिस्तर से उठेगी। अपने माँ को अगर ठंडे की जरूरत तो ठंडा देती है, गर्म की जरूरत तो गर्म देती है। यार बेटियां कुछ ज्यादा ही प्यार करती है अपने माँ बाप से, और आज बेटियों को हम जो है जहमत समझते हैं। अगर किसी के घर में बेटी पैदा हो जाए ना तो उसके चेहरे पर 12 बजने लगता है। अगर बेटा पैदा हो जाए तो बड़ी खुशी बड़ी शहनाइयां बजती हैं। हद ये है मुसलमानों, अगर किसी के घर में 2-3 बेटियां लगातार हो जाएं तो अब तो सास भी अपनी बहू से लड़ाई झगड़ा शुरू कर देती है, इसकी तो बेटियां ही पैदा हो रही है, अब तो इज्जत कम हो गई इसकी। इस बूढ़ी से पूछो मरी फिर रही है, मरी तू कभी बेटी ना थी। कुछ शोहर ऐसे हैं अगर उनकी बीवियों के 2-4 बेटियां पैदा हो जाए ना लगातार, तो अपनी बीवियों की कदर बिल्कुल पैर में खोमने लगते हैं, उनसे लड़ाई झगड़े शुरू। यार कुछ को तो मैंने यहां तक जालिमों को कहते सुना कि मियां इससे तो लड़की लड़कियां पैदा हो रही हैं, दूसरी शादी करूंगा। लड़की पैदा हो रही है ये इसका कोई कमाल नहीं है, लड़की पैदा हुई है इसकी मर्जी नहीं है, लड़की पैदा हुई है मौला की मर्जी है, ये रब की मर्जी। अल्लाह बेटा दे या बेटी दे दोनों को खुशी से आप जो है कबूल कीजिए, रब की मर्जी है। और अगर अल्लाह चाहेगा तो कभी तुझे बेटी के जरिए से आराम दे सकता है, जो आराम बेटा ना दे पाया वो कभी कभी आराम बेटियां दे देती हैं। अगर बाप की तबीयत खराब हो जाए शादी भी हो जाती है बेटी की, अपने ससुराल में रहने लगती है। ए लोगों उसे पता चले फोन आए तेरी माँ की तबीयत खराब है, तेरे बाप की तबीयत खराब है, तो अपने शोहर से कहती है एक हफ्ते के लिए अपने घर जा रही हो, अपने गांव जा रही हो, मेरा बाप बीमार है मेरी माँ बीमार है, अपनी माँ की खिदमत कर लूंगी अपने घर पे रह के, अपने बाप की खिदमत कर लूंगी अपने घर पे रह के। ए लोगों को बेटी अपना घर संभाल रही थी, अपने छोटे छोटे बच्चों को रोजाना स्कूल भेजती थी, मगर बच्चों को भी छोड़ा शोहर को भी छोड़ा, अपनी माँ बाप की देखभाल के लिए अपने घर आ गई है। लेकिन अगर बेटा कहीं जॉब कर रहा हो बाप बीमार हो तो इतना कह देता अच्छा दवा ले लेना किसी अच्छे डॉक्टर से, हाय हाय किसी अच्छे डॉक्टर से दवा ले लेना। लोगों बेटियों को जहमत ना समझो, बेटियां रहमत होती हैं, बोलो ना सुभान अल्लाह, बेटियां रहमत होती हैं। ए लोगों ये जब मेरे नबी दुनिया में तशरीफ ना लाए थे तो बेटियों को गलत समझा जाता था, अब तो मेरे नबी तशरीफ ले आए अब बेटियों को क्यों गलत समझा जा रहा। जब मेरे नबी तशरीफ ना लाए थे तो बेटियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था, कब्र के अंदर कब्र खोद के जिंदा दफन कर देता था, कोई अपने आप को अपना दामाद किसी को बनाना पसंद नहीं करता था। बल्कि हद ये है कि एक शख्स मेरे नबी की बारगाह में आके हाजिर आया
اور حاضر آنے کے بعد میں میرے نبی کی بارگاہ میں رو رہا، میرے نبی نے فرمایا میرے غلام روتا کیوں ہے؟ عرض کرنے لگا آقا میں بہت بڑا گناہگار ہوں، میں اپنے گناہ سے توبہ کرنے آیا ہوں۔ نبی نے فرمایا تیرا کیا گناہ ہے؟ عرض کرنے لگا آقا زمانے جاہلیت میں میں اسپیشل لوگوں کی بیٹیوں کو زندہ دفن کرنے کا میرا کام تھا، جب کوئی باپ اپنی بیٹی کو زندہ دفن نہیں کر پاتا تھا تو یا رسول اللہ اس سے پیسہ لے کر رقم طے کر کے اس کی بیٹی کو میں زندہ قبر میں دفن کرتا تھا۔ یا رسول اللہ میں نے 99 لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا تھا، کتنیوں کو؟ زور سے بولو کتنیوں کو؟ میں نے 99 کو زندہ دفن کر دیا تھا۔ آقا ایک مسئلہ مرحلہ میرے سامنے ایسا آیا کہ میرا دل دہل گیا، آقا میرا دل کانپ رہا ہے۔ آقا جب سے میں نے 100ویں لڑکی کو دفن کیا اس کے بعد میں نے کسی کی بیٹی کو دفن نہیں کیا۔ آقا ایک تاجر اپنی بیٹی کو امید، اپنی بیوی کو امید سے چھوڑ کر مال تجارت لے کے دوسرے ملک چلا گیا، جب آیا تو اس کی بیٹی 5 سال کی ہو گئی تھی۔ 5 سال کے بعد گھر آیا، اپنی بیوی سے بولا یہ بچی کس کی ہے جو آنگن میں کھیل رہی ہے؟ اس کی بیوی نے جواب دیا یہ کسی کی نہیں، یہ تیری سگی بیٹی ہے، جب تو گیا تھا تیرے پیچھے اس نے جنم لیا ہے۔ اللہ اللہ کہنے لگا تو نے اتنا بڑا کر دیا، اسے ابھی زندہ دفن کر دوں گا۔ جب بیٹی کو اٹھایا نا زندہ دفن کرنے کے لیے تو بیٹی نے کہا باپ میں ہر رات تیرا انتظار کرتی تھی، ہر صبح تیرا انتظار کرتی تھی، تو آیا تو مجھے دفن کر رہا؟ اے میرے باپ مجھے دفن نہ کر، میں تیرے لیے سہارا بنوں گی۔ اس کے ہاتھ کانپ گئے، اپنی بیٹی کو دفن نہ کر پایا، اس کی پیاری زبان سن کے، اس کی پیاری بولی سن کے۔ عرض کر رہا آقا کی بارگاہ میں، آقا میں اسپیشلسٹ تھا لڑکیوں کو دفن کرنے کا، میرے پاس آیا، کہنے لگا میری 5 سال کی لڑکی ہے، میں اسے زندہ نہیں دفن کر پا رہا ہوں، بتا کتنی قیمت لے گا اس کو زندہ دفن کرنے کی؟ آقا میں نے اس سے قیمت طے کر لی کہ اتنی قیمت لوں گا، اپنی بیٹی کو فلا جنگل میں لے آنا، میں قبر بنا کر تیار کر کے تیری بیٹی کو زندہ دفن کر دوں گا۔ میں نے اس سے وعدہ کر لیا، میں نے جنگل میں جا کے قبر کھود دی، کودال سے میں نے قبر بنا دی۔ قبر بنا کے میں انتظار کر رہا تھا، باپ اپنی 5 سال کی بیٹی کو اسی جنگل میں لے آیا، اور لانے کے بعد میں باپ نے بال پکڑ کے میرے ہاتھ میں دے دیا، لے یہ ہے تیرا شکاری سے زندہ دفن کر دے۔ جیسے ہی میں نے اس کے بال پکڑ کے کھینچا، بیٹی چیخی بابا مجھے اس ظالم کے ہاتھ میں نہ دو، بابا میں آپ سے کبھی کپڑا کھانا نہیں مانگا کروں گی، پھاکے سے رہ لیا کروں گی، مگر اس کے ہاتھ میں نہ دو، یہ زندہ دفن کر دے گا۔ آقا کی بارگاہ میں عرض کر رہا تھا، میں نے آقا اس کی لڑکی کو پکڑا، بالوں سے گھسیٹ کے میں نے قبر میں ڈال دیا، اور قبر میں ڈالنے کے بعد میں جیسی وہ لڑکی قبر میں گری پھر اٹھنے لگی، آقا میں نے اسے اٹھنے نہیں دیا، میرے ہاتھ میں جو لوہے کی کدال تھی جس سے قبر کھودا تھا میں نے اس کے سر میں مار دیا۔ جیسے ہی میں نے کدال اس کے سر میں مارا، اس کا سر پھٹ گیا، سر سے اس کے خون نکلنے لگا، لڑکی بے ہوش ہو کے زمین پہ گرنے لگی۔ لیکن زمین پہ گرنے سے پہلے اس نے ایک جملہ بولا تھا، یا اللہ وہ تیری رحمت والا نبی کب آئے گا جو بیٹیوں کو زندہ دفن ہونے سے بچائے گا؟ یا اللہ وہ تیری رحمت والا نبی کب آئے گا جو بیٹیوں کو زندہ دفن ہونے سے بچائے گا؟ آقا اس بچی کا یہ جملہ سننا تھا، میرا دل جب سے کانپنے لگا کہ وہ کون سا نبی ہے، وہ کون سا نبی ہے؟ آقا مجھے آپ کی تلاش میں، میں سرگردہ تھا، میں نے مکہ میں آپ کو تلاش کیا، آقا آپ کو نہ پایا، مکہ میں کسی نے بتایا وہ آخری نبی ہجرت کر کے مدینہ چلا گیا، اگر اس نبی سے ملاقات کرنا چاہتا تو مدینہ چلا جا۔ آقا میں تلاش کرتا کرتا مدینہ آیا ہوں، آقا میں 100 لڑکیوں کا قاتل ہوں، آقا میں 100 بچیوں کا قاتل ہوں، آقا میں نے 100 بچیوں کو زندہ دفن کر دیا۔ یا رسول اللہ اگر میں توبہ کر لوں تو کیا خدا میری توبہ قبول کر لے گا؟ میری نبی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، میرے نبی زارو قطار رو رہے ہیں، میرے نبی فرما رہے ہیں ہائے ظالم تو نے 100 بچیوں کو زندہ دفن کر دیا، میری شریعت میں تو ان بچیوں کا مقام یہ ہے کہ اگر کسی کے گھر میں بچی پیدا ہو جائے تو رحمت کی نشانی ہوتی ہے، اگر باپ اس کی شادی کر دے تو اسے حج کا ثواب ملتا ہے، اگر وہ ماں بن جائے تو اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ میرے نبی نے فرمایا تم نے بہت بڑا گناہ کیا مگر توبہ کر لے اللہ پھر بھی معاف کرنے والا ہے، مولا معاف کر دے گا، رب گناہوں کو بخشنے والا ہے۔ لوگو رب گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ یہ جلسے میں بیٹھ کے جلسہ سننے والوں
اگر گناہ سمندر کے جھاگ سے بھی زیادہ ہو گئے ہوں رب کی بارگاہ میں گڑ گڑا کے توبہ کر لینا مولا آج کے بعد گناہ نہ ہوگا معاف کر دے ادھر تو توبہ کرے گا ادھر رب کی رحمت تیرے گناہوں پر قلم پھیر دے گی مولا معاف کرنے کی طاقت رکھتا ہے لیکن لوگوں توبہ سچی ہونا توبہ جھوٹی نہیں ہونا چاہیے توبہ سچی ہونا چاہیے رب نے تو بڑے بڑے گناہگاروں کو معاف کر دیا ہے رب نے تو بڑے بڑے خطا کاروں کو معاف کر دیا کہ وہ مولا ہماری خطا معاف نہیں کر سکتا کر دے گا مگر معافی چاہنے والا تو ہو کوئی طلبگار تو ہو معافی کا اے لوگو فجر کے وقت میں آسمان دنیا پر رب کے فرشتے آ کے اعلان کرتے ہیں ہے کوئی روزی مانگنے والا کہ اسے روزی عطا کر دی جائے ہے کوئی بیمار شفا مانگنے والا شفا دے دی جائے ہے کوئی گناہگار توبہ کرنے والا اس کو معافی مانگنا اے لوگو رب نے رحمت کا دروازہ کھول دیا توبہ کا دروازہ کھلا ہے آج جلسے سے قسم کھا کے اٹھنا ہم نے دنیا کو اپنا بنا کے دیکھ لیا مگر دنیا کے اندر ستائے گئے اب رب کو اپنا بنا کے دیکھتے ہیں رب کہتا مومن کامل بن جاؤ کامیابی تمہارے قدم چومتی نظر آئے گی کامیابی قدم چومے کی شرط یہ ہے کہ مومن کامل بن جاؤ اللہ معاف کر دیتا اور ایک لمحے میں اللہ جنتی بنا دیتا جہنمی سے کہہ دو نا سبحان اللہ اگر جہنمی ہو نا تو جنتی بنا دیتا یہ رب کا قلم ہے بڑی پاور والا ہے تیرا رب بڑی پاور والا ہے تیرا رب تیرے رب کی پاور کا یہ عالم ہے یہ عالم ہے لوگوں ایک بات بتاؤں ہم سوچتے ہیں کہ فلا ولی یہ اولیاء بھی تمہی میں سے پیدا ہوئے اگر تم چاہو کہ میں ولی بن جاؤں نبی تو نہیں بن سکتا اس لیے کہ نبوت کا دروازہ بند کر دیا گیا لیکن اگر کوئی چاہے تو تم میں سے کوئی بھی ولی بن سکتا ہے یہ نہیں کہ یہ علماء ہی اگر تم چاہو کہ تم بھی ولی بنو تو تم بھی تھوڑے سی تعلیم حاصل کر کے رب کی بارگاہ میں لگ جاؤ اللہ تمہیں بھی ولی بنا دے گا سبحان اللہ بولو اچھا ہم سوچتے ہیں کہ ہم یہ بن جائیں کبھی یہ کیوں نہیں سوچتے نیک بن جائیں کاش کتنا اچھا ہوگا کہ ہم یہ سوچنے لگے نیک بن جائیں بھائیو ہے کہ نہیں ہے اچھا ایک بات بتاؤ نیکوں کے بھی مزے الگ ہی ہوتے ہیں دیکھو مالدار کا تو مزہ ہوتا ہی الگ مگر مزہ نیک کا بھی الگ ہی ہوتا مالدار کا مزہ یہ جہاز میں ٹہلے گا اچھا کھائے گا بڑے بڑے بنگلوں میں رہے گا اس کا بھی مزہ ہے مگر جو مزہ نیک کا وہ مالدار کا مزہ نہیں ہے نیک کا مزہ الگ ایک اللہ والا نا نیک اللہ اللہ کرتا ہوا اللہ اللہ کرتا ہوا جا رہا ایک جا رہا اپنی گرل فرینڈ کے گلے میں ہاتھ ڈالے ہوئے محبوب و محبوبہ جا رہے ہیں دونوں اور یہ بھی اپنی مستی میں پیسے والا آدمی ہے پیسے والا بھی تو زیادہ اللہ اگر پیسہ دیتا تو عیاشیاں بہت آ جاتی ہیں اگر اللہ پیسہ دے تو عیاشی نہیں آنا چاہیے بلکہ غریبوں کی مدد کرنا چاہیے عیاشی کر رہا ہے گلے میں ہاتھ ڈال کے گھوم رہا ہے جا رہا اللہ اللہ مست ہے اچھا اللہ والوں کو ٹینشن نہیں رہتی ہے بادشاہ ہو یا شہنشاہ ہو اللہ والا تو بس اپنی ایک ہی رہی ہے اللہ اللہ جا رہے راستے میں چلتے چلتے اللہ والے کے پیر سے دھول یا کیچڑ اڑ کے ان کی محبوبہ کے کپڑوں پہ چلی گئی سمجھ رہے ہیں انہیں موڈ خراب ہوا ارے تیری یہ ہمت ہماری محبوبہ کے کپڑوں پہ تو نے چھینٹ اڑا دی ایک چانٹا انہوں نے ایک چانٹا کھایا اور بولے اللہ تیرا شکر ہے آگے چل دی نہیں نہیں یہ کوئی ہماری عزت ہے کہ بے عزتی کھا لیا چانٹا اللہ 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 جب ادھر سے واپس آئے تو لڑکے کا ہارٹ ٹوٹا ہوا کیا ہوا بولے حضرت معاف کر دو ابھی گر گیا گر کے ہارٹ ٹوٹ گیا حضرت نے فرمایا میری کوئی مجھ سے معافی مت مانگ کہا کیوں کہا اس لیے مت مانگ اس لڑکی سے بولے لڑکی معافی مانگنے آئی نا مجھ سے معافی نہ مانگ جب مجھ سے ذرا سی کیچڑ اڑ گئی تھی تو تیرے محبوب کو غصہ آیا میرے چانٹ مار دیا اور جب میرے محبوب کو جلال آیا تو اس نے ہاتھ ہی توڑ دیا